हेलो फ्रेंड समस्त को नमस्कार आमर ब्लॉग रे मैं आपण मान को स्वागत जनाऊे आउ चलते आज ब्लॉग के आरंभ करमा। तो आज किछिटा कथा आपण मान को मैं शेयर करबी। तो मुई एखन श्री अरविंद स्कूल रे अच्छे जिने कि मैं पढ़ासी। तो इने बहुत लॉन्ग टाइम है न मुई अच्छे। तो इने बहुत गुड़े अनुभूति अच्छे पक्षी मान के नहीं करी। तो सेंता किछि कथा के नहीं करी। तो देखबे थरे थरे एंता किछि हेसी जे आम घर बाहरी थीमा फिर बाहर बाहर भगवान को भी प्रेयर करथिमा जे जेंता आम आम जीवाटा जेंता सुंदर बहुत बढ़िया हो भल जीव भल आसो तथापि आम जी नहीं पार। तो मने मने घर के रिटर्न है भी मने मने भावसुन आज मैं कहीं जी नहीं पारी भगवान को प्रार्थनाटा थिला भले जी भले आसबी कोई तो कहीं जी नहीं पार्नी बोली किंतु आम जीवाटा कैंसल हेल्ले भी क्या है तार पैसे जे केते कथा लुचि रही से हमको जना नहीं थे से कथा भगवान को भी जना थी। तो हेन्ता थरे मुई मोर अर्चना भाज कर सुंदरगढ़ बाहरी थी। तो बहुत कोशिश करूँ जीवार कितु से दिन आम जाइनी सुंदरगढ़ जाइनी पारी रिटर्न घर के आसलु आउ मुझे पढ़ा से श्री अरविंद स्कूलटा आम घर पाखे ही अच्छे स्कूल के लाइक दुईटा घर छाणी ही आम घरटा अच्छे। तो प्राय ही जाना आना बहुत काम लगी थी मोर लाइफ रे। तो गली चलो संध्या टाइम बुली ही आसना स्कूल कहीकि तो मोर भाज मुझे स्कूल के आसती। तो तार कहाँ है मुझे आपको शेयर करे।